राम राम भी शायरन है। आज है अपना पहला व्लॉग। आज अपनी स्प्लेंडर मोटरसाइकिल में व्हील ले आऊँगे बदलवा के। कल ले आए थे भाई नए व्हील, उड़ेगी तो वीडियो बनी नहीं। आज इन्हें गालते उड़ की और चला के देखेंगे इसकी एवरेज वूरेज में कुछ फ़र्क पड़ा है या ना पड़ता, और भी कई काम कराऊँगा। चलो भाई इसके व्हील को ला के दिखाते हैं अपना पहला। पराठा के लिए रखे हैं, जो अगला है यो इसमें भाई फासला व्हील है। सर मिस्त्री ला के अपने काम करना, एक मिस्त्री बना दिखा दे अपने काम पर ला गया भाई। ये मशीन पे गलवाऊंगे भाई दोनों टायरा ने, और मिस्त्री लग गया भाई एक टायर तो खोलने। अगला टायर तो खोल दिया, ये गाल देगा इसमें व्हील, चमचमाती हुई गाड़ी हो जाएगी अपनी। फिर भाई पाछा ये मोटा टायर गलवाओगे भाई, ये ले रखा। देखेंगे इसके मुरगुड़ भी तारेंगे, दूसरे लाऊंगे इस पर। इन व्हीला में भाई काम चल रहा है, बैरंग बूरंग गाल दिए हैं इसने, मिस्त्री ने सामान लेने जा रहा है, ये लिया है। बैरंग गाल दिए भाई, टायर टूट गाले भी दिखाऊंगे। नए व्हील में अगला टायर गाल दिया भाई। ले मिस्त्री ने ठुट्टी दे दे। मिस्त्री ओ मिस्त्री ले ठुट्टी, ओ मिस्त्री साहब ठुट्टी ले ले, नई ठुट्टी ला रखी है भाई, पुरानी तो काट के पका दे। मैं लो भाई अगला टायर गाल दिया, देखो लुक चेक आउट। लो भाई मिस्त्री ने पिछला टायर भी गाल दिया, अगला तो इसमें कर दिया ही ना फिट। पछले में और टायर गाल दिया, पछला टायर मोटा करा दिया भाई। पछला टायर भी खोल दिया भाई, ये भी इसमें ये टायर डाल देंगे। इसके व्हील के खोल का रहेगा वो व्हीलनर, उसने व्हीलनर टायर ने अलग अलग करेगा। ये ला दी मशीन के लिए को ना गलवाए भाई, उन भाई ने बोलिया सफाई को ना मशीन के लिए आस्ते गलवा लो। लो भाई पछला टायर भी फिट कर दिया लगभग मिस्त्री ने, थोड़ा काम रह गया बस, फिर लेकर चलेंगे अपनी चीती ने सर्विस स्टेशन पे। वो धुआं हो गया भाई इसने। लो भाई सर्विस स्टेशन पे आ गए थे, मोटरसाइकिल धुआ दी है। लुक देख लो एक बार, फिर दिखाऊंगे बढ़िया डाला। वो पुराने व्हील पड़े या करवा दी भाई, नई जिंदगी बन गई इसकी मोटरसाइकिल। लो भाई जी लागा धोलना कर भाई, तक कह देख जी लागा धो दिया भाई मोटरसाइकिल ने, बढ़िया डाला साफ कर। ले भाई वो फाइनल लुक किया, लिकड़ का है बाइक की व्हील वाला गले पीछे, और भी कुछ चेंज करा है वो भी बताऊंगे। ये देखो थोड़े सोकर है तो आए थे इसके, मुरगाड़ भी चेंज कर दिया, यो पैर रखने का था यो पायदान यो भी चेंज कर दिया। इस साइड से देख लो ये लो, और देखेंगे इसके सलेंसर में भी करेंगे कुछ जुगाड़, पैनी इसका दूसरा धरेंगे। सोच रहे या माड़ा से शॉर्ट सलेंसर धरेंगे। चलो या अगली वीडियो में देखने न मिलेगा वो अपने। लो भाई को ITI में खड़ी थी बाइक, अरे को बैस जी हमको या कावल और तोड़ गया, इसने और चेंज कराओगे। खाम खाया खर्चा बढ़ गया, देखो सारी हल है, सारी टूट गई। खड़ी हम बाजा है, अरे यो भी चेंज कराया भाई इसका। पासला मुरगाड़ 5/8 की नंबर प्लेट लगा दी, अगली है ही नहीं को रोक क्या सीधी बोंडा होगी या नहीं, तो क्या कर दी। मोटरसाइकिल ने घुमा के देखा थे भाई, यही की चैन उतर गई, ये भाई ने चढ़ाई है। देखिए ये काले हाथ हो गए।
चैन उतर गिरी का चैन सेट बोल रहा है, चैन सेट दूसरा करवाऊंगा इसमें। और देखो लोगो देखो महिंद्रा वाला का यो खड्डा हुआ था भाई। स्नैप भाई सब्सक्राइब करियो चैनल ने और लाइक कमेंट शेयर सारे भाई प्यार दिए वो लोग ने। जय बाबा की। जय बाबा।